হাওড়া দমজুরের বিভিন্ন জায়গায় কেন্দ্রীয় বাহিনীর রুট মার্চ মুর্শিদাবাদের ঘটনার প্রেক্ষিতে হাওড়ার কমিশনারেটের সংবেদনশীল এলাকায় রুট মার্চ রাজ্য পুলিশের কাউন্টার ইনসার্জেন্সি ফোর্স পঁচিশ জোন টহল দিচ্ছে এছাড়াও থাকছে র্যাফ ও পুলিশ এ প্রসঙ্গে হাওড়া সিটি পুলিশের পুলিশ কমিশনার প্রবীণ কুমার ত্রিপাঠী বলেন হাওড়া জেলার মানুষ যাতে শান্তিতে থাকতে পারে তার জন্য সব রকম ব্যবস্থা নেওয়া হয়েছে এবং হনুমান জয়ন্তীর মতো উৎসবগুলি এখানে শান্তিপূর্ণভাবে পালিত হয়েছে তবুও জনগণকে সতর্ক ও সচেতন করার জন্য অতিরিক্ত বাহিনী রোডমার্চ করছে খেয়াল রাখা হচ্ছে যাতে কোনো দুষ্কৃতীরা বা কোনো গুজব না ছড়াতে পারে सेंट्रल फोर्स रूट मार्च नहीं कर रही है बट हावड़ा ज़िला आप लोग जानते हैं यहाँ पे लोग बहुत शांति से रहना चाहते हैं बहुत कोऑपरेटिव हैं अभी आपने देखा रामनवमी हनुमान जयंती ये सारे फेस्टिवल्स बहुत शांतिपूर्ण तरीके से हुए हैं फिर भी लोगों को सतर्क करने के लिए अवेयर करने के लिए जिससे कोई भी मिसक्रियट्स किसी भी तरह का र्यूमर फैला करके अपना कोई जो ख़राब ऑब्जेक्टिव होता है उसको फुलफिल ना कर पाए इसलिए हम लोग हमारी जो फोर्स है सेंट्रल सी आई एफ फोर्स आप लोग जानते हैं काउंटर इंसर्जेंसी फोर्स है हम लोगों के रैफ है हम लोगों के स्पेशल कॉम्बैड्स हैं उनके थ्रू इलाके में वो लोग जा रहे हैं पेट्रोलिंग कर रहे हैं लोगों को अवेयर कर रहे हैं जिससे कि वो किसी भी मिसक्रियट्स के बहकावे में ना आए देखिए सब समय हम लोग अलर्ट रहते हैं बट जब कहीं कोई पूरे राज्य में या देश में कोई घटना घटती है तो निश्चित रूप से उसको ध्यान में रखते हुए हमारी अलर्टनेस और ज़्यादा बढ़ती है और हम अपने नीचे के जो अधिकारी और कर्मचारी हैं उनको भी ज़्यादा अलर्ट करते हैं